बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेबे पुणी आसुची बड़ वर्षा वर्षारे भिजिब ओडिशा जानुआरी प्रथम सप्ताह लघुचाप संभावना हेबो कि बात्या बढ़ुची भय सेपटे राज्य में भयंकर शीत लहरी आज और आसंता काली 5 जिला को येलो अलर्ट जारी करिछि विभाग जानिबा डिटेल्स इनफॉरमेशन पाणीपाग को नहीं ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर संग साथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुछोंते पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजे रखतांतो तबे राज्य उपर पश्चिमा झड़ प्रभाव अपसरी जिबा परे गत 2 दिन हला विभिन्न अंचल में सर्वनिम्न तापमात्रा कमुचे समतल एवं पहाड़िया अंचल गुड़िक 1 ରୁ 2 डिग्री पर्यंत रातिर तापमात्रा ह्रास पाइबा संभावना रही एणे राज्य में पारद तलमा होता बेले विलंबित राति घन कुहुड़ी माड़ी आसुचे घन कुहुड़ी शीत प्रभाव को आहरी तीव्र करुच्ची फलस्वरूप लोके बाहर को बाहर कष्टकर हो पड़ी गमनागमन में समस्या उपजुचे पाणीपाग विशेषज्ञ पूर्वानुमान अनुसार इंग्राजी नुआवर्ष पर्यंत राज्य में शीतर प्रकोप लगी रहिबो एसत आसंता 4 दिन पर्यंत घन कुहुड़ी दृश्यमान होगा संभावना रही अपराह 4टा बाजिले शीत माड़ी आसुची तेबे राति 2टा बेलू सर्वनिम्न तापमात्रा खसवा द्वारा शीत प्रकोप बढ़ुचे सका 9टा पर्यंत शीत कमुना शीतुआ सकाल कुहुड़ीर आस्तरण देह हाथ को कालुआ करदे तेबे गतकाली सकाले राउरकेला संबलपुर हीराकुद ढेंकानाल सुवर्णपुर फुलबाणी झारसुगुड़ा कोरापुट भवानीपाटना और बारिपदार विभिन्न अंचल में कुहुड़ी दृश्यमान होइछे पाणीपाग विभागर पूर्वानुमान अनुसार आज सकाळे झारसुगुड़ा संबलपुर ढेंकानाल सुंदरगढ़ सुवर्णपुर कोरापुट कलाहांडी कंधमाल अनुगुल भद्रक बौद्ध मयूरभंज केन्दुझर बालेश्वर केन्द्रापड़ा और जगतसिंहपुर जिलार किछि अंचल में घन कुहुड़ी दृश्यमान होइथिला आसंता काली मध्य यह जारी रहिबो तेबे झारसुगुड़ा संबलपुर ढेंकानाल सुंदरगढ़ सुवर्णपुर और कंधमाल जिला को घन कुहुड़ी पर येलो वार्निंग जारी कर जाइछे आसंता 7 दिन पर्यंत राज्यर सर्वनिम्न तापमात्रा विशेष परिवर्तन आसबार संभव नहीं पाणीपाग विशेषज्ञ विश्वलित साहू कहते राज्य में रातिर तापमात्रा कमिवा आरंभ होइछे 25 तारिख राति पारद आहरी तलमुआ होइछि एसत शीतर प्रकोप बढ़ी 2026 जानुआरी प्रथम सप्ताह दक्षिण बंगोपसागर एक लघुचाप सृष्टि होवार संभावना रही यार प्रभाव ओडिशा पर विशेष पड़ो एवं किछि जिले में वर्षा हेब नहीं सतर्क सूचना जारी कर सेपटे थंडार निस्तार नहीं राज्यर भयंकर शीत लहरी जारी रही उत्पातर उपकूल थरुछि सारा राज्य थंडा सांग को अनेक स्थान में कलबल करुछि घन कुहुड़ी आसंता 5 दिन पर्यंत विभिन्न जिला घन कुहुड़ी वार्निंग जारी करिछि विभाग तेबे सुंदरगढ़ कलाहांडी खोर्धा ढेंकानाल पुरी कोरापुट आदि जिला को येलो वार्निंग दि जाइछि आसंता काली पई मध्य एई सब जिला को येलो वार्निंग जारी करिछि पाणीपाग विभाग अन्य जिला गुडी करे मध्य घन कुहुड़ी हेबो तेबे एही जिला गुडी करे घन कुहुड़ी हेबो आसंता 30 तारिख पर्यंत कुहुड़ी पई विभिन्न जिला को चेतावनी दि जाइछि।